हाँ कहाँ के हो? पुराना राज्य मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश। कहाँ से कहाँ तक का माल भरा? पचोकरा से अमरावती। पचोकरा से अमरावती भरा इन्होंने माल। हाँ, दूध वाली भैंस ले जाते हैं। दूध वाली भैंस ले जाते हैं, दूध निकालने वाली। हाँ, उधर से चुनी लाते हैं भैंसों के लिए खाने के लिए। उधर से चुनी लेके आते हैं भैंसों के लिए खाने के लिए। हाँ, केला भी लाते हैं। केला भी लेके आते हैं। और घर कितने दिन में जाते हो? घर 8 दिन में जाते हैं। 8 दिन में घर जाते हैं। एक लाइक कर दो। Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. ये इनकी गाड़ी खराब हो गई थी। कहाँ के उस्ताद? यूपी 86 हाथरस। यूपी के जिला हाथरस। हाथरस। शहर हाथरस है। गुड़गांव की गाड़ी चला रहा है। शहर हाथरस है। यूपी वाले हैं ये। कहाँ से कहाँ तक का माल भरा है? पूना का माल भरा है। पूना से वापसी आ रहे हैं गुड़गांव। पूना से गुड़गांव जा रहा है अभी ये। घर कितने कितने दिन में जाते हो? घर 2 महीने 2 महीने में घर जाते हैं ये। तो ये के लिए लाइक कर दें, शेयर भी करें और मिस्त्री साहब को फायदा मिल रहा है। अरे यार वीडियो बन गई। ये ड्राइवर भाई कहाँ के उस्ताद? पंजाब के हैं। कौन सा शहर? पठानकोट। देखो इनकी इसमें हमने बाजा लगाया टेप लाइक। कहाँ के उस्ताद? ग्वालियर। ग्वालियर के। हाँ जी।
और कचू बस बस है वो काम। हाँ। जिला कौन सा है तुम्हारा? जिला ग्वालियर ही है ना वो जिला। तो वो सब पूरा जो है सब कुछ ग्वालियर ही है। ग्वालियर ही है। कोई गाँव वाँव नहीं है? कोई गाँव वाँव भैया इनका है? लाइक कर दो इनके लिए। अरे भाई लाइव चला रहे हो क्या? लाइट पे चलती। मेवात। ये ड्राइवर भाई अपने उस्ताद कहाँ के उस्ताद? भैया पलवल जिला हरियाणा। पलवल जिला हरियाणा। शहर शहर पलवल ही है, डिस्ट्रिक्ट भी पलवल ही है। सब कुछ पलवल ही है। गाँव वाँव गांव है लोकल। लोकल गांव है भैया। देखो इनकी गाड़ी ये खराब हो गई है, ये रास्ते में खड़े हैं। दुआ करो ऊपर वाले से जल्दी ठीक हो जाए, दुआ में याद रखना। और Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. खोल। अरे हम तेरे को साबुत बना के भेज रहे हैं। वो लगेंगे वो तो उल्टा घूमता है ना पंखा, जब बहुत ज्यादा टाइट हो जाता है। टोटल कर दूंगे और कुछ लिखना है? हैंडवेल सही है। वो तो देना पड़ता है। मार रहा था। इस भाई के लिए एक लाइक। गाना डाल के गाना सेट करके तब डालिए।
हाय फ्रेंड, ये ड्राइवर भाई कहाँ के उसका? कानपुर, कानपुर के हैं भैया, यूपी कानपुर। जिला? जिला कानपुर। जिला भी कानपुर। ठीक है फ्रेंड, लाइक कर दे यूपी वाले भाई के लिए।